So hi everyone, this is me आशीष from Key Mastery 2.0। तो भाई अगर आपने मेरी वीडियोस नहीं देखी है, अगर आप मुझे नहीं जानते हो तो मैं आपको बोलूंगा कि मेरी पुरानी वीडियोस आप देख सकते हो जिसमें मैं एफर्टलेस टाइपिंग सिखाता हूँ। मैं ये सिखाता हूँ कि कैसे बिना किसी एफर्ट के आप स्पीड बढ़ा सकते हो। ठीक है, मेथड राइट होना चाहिए, प्रैक्टिस ज़्यादा नहीं करनी है आपको। तो चलो स्टार्ट करें अपना झारखंड हाई कोर्ट का लाइव टेस्ट। आ जाओ भैया। तो चलो स्टार्ट करते हैं फिर अपना झारखंड हाई कोर्ट का टेस्ट। सबसे पहले देखते हैं कि लाइव टेस्ट अवेलेबल है। तो झारखंड हाई कोर्ट हमारा मिल चुका है। लेट्स क्लिक ऑन स्टार्ट टाइपिंग। Here you can see my name as Ashish and I belong to Key Mastery 2.0. Let's scroll down. Now you have to click on start typing. बट उस पर क्लिक करने से मैं आपको बता दूं, आज हम करेंगे एफर्टलेस टाइपिंग जैसे कि हम अपनी स्टार्टिंग से अंत तक की वीडियो मतलब आज तक की वीडियो में करते आए। तो चलो स्टार्ट करें। चलो फिर सबमिट करते हैं। हमारा टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। झारखंड हाई कोर्ट का हमारा टेस्ट था इंग्लिश का। 100 वर्ड्स हमें टाइप करने थे। डेट जैसा कि आप देख पा रहे हो कि 26 मार्च 2026। टाइम ड्यूरेशन था 5 मिनट्स और हमने कंप्लीट किया है विद द मोस्ट एफर्टलेस टाइपिंग 3 मिनट्स एंड 13 सेकेंड्स में। 100 वर्ड्स हमने टाइप किए, 0 रॉन्ग वर्ड्स है, 100 वर्ड्स करेक्ट है, एक्यूरेसी 100%, 20 की ग्रॉस स्पीड है, 20 की नेट स्पीड है, बैक स्पेस का काउंट आया है 2 और स्टेटस हो चुका है हमारा क्वालिफाइड। तो ये था भाई हमारा। मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि अगर टाइम से पहले कंप्लीट किया है विथ
द मोस्ट एफर्टलेस टाइपिंग, तो कितनी की हमारी स्पीड आई है? ये हमारी है 30.96, या ये हमारी। तो चलो इसको सेव कर लेते हैं। तो ये था हमारा झारखंड हाई कोर्ट का लाइव टेस्ट, और हमने दिया है AR वेबसाइट, जो कि लोगों को डिफिकल्ट लगती है। तो जैसा कि आपने देखा कि भाई बैक स्पेस का काउंट जो था हमारा 2 था, हम चाहते तो 0 भी ला सकते थे, बट कीबोर्ड की हालत थोड़ी ख़राब है तो डबल बार प्रेस हो गया वो, तो इसलिए हमें उसे बैक स्पेस से ठीक करना पड़ा। तो अगर आप भी सीखना चाहते हो 0 बैक स्पेस, बट इससे पहले मैं आपको बोलूँगा, ये सजेशन देना चाहूँगा कि भाई 0 बैक स्पेस के पीछे बिल्कुल मत भागना। लाना बहुत ईजी है, लेकिन उसके लिए बहुत ज़्यादा पेशेंस भी है, और दुनिया ये कहती है कि की मासी 2.0 के अंदर बहुत ज़्यादा पेशेंस है। तो आपके लिए मुश्किल हो सकता है अगर आपको गुस्सा आता है थोड़ा बहुत भी। भाई मैं आपको बता दूं, बैक स्पेस दिखाता है कि आपके अंदर कितना क्रोध है, कितना गुस्सा है। तो अगर आपके अंदर थोड़ा गुस्सा है, थोड़ा गुस्सा बहुत ज़्यादा भरा हुआ है आपके अंदर, तो आज जैसे कि आपको पता है नवरात्रे चल रहे हैं, ठीक है, आज नवमी मनाई है, कई जगह मेरे घर में भी नवमी मनाई है। तो भाई अपने गुस्से को बिल्कुल नष्ट कर दो, खत्म कर दो अपने दिल से, और प्यार, भाई शांति, पेशेंस, पेशेंस लाओ अपने अंदर। आपको पता नहीं है कि पेशेंस से कितनी सारी चीजें आप सॉल्व कर सकते हो, बट लोगों को लगता है कि लड़ना बहुत इजी बात है। क्यों? क्योंकि उसमें मेहनत नहीं चाहिए भाई। मेहनत चाहिए पेशेंस के लिए, मेहनत चाहिए अच्छा काम करने के लिए। अगर आपसे बोला जाए कि बेटा बैक स्पेस जितना मर्जी प्रेस कर सकते हो, तो देखो मेरी वीडियो कैसे वायरल हो जाएगी, 2 मिनट में वायरल हो जाएगी मेरी वीडियो। लेकिन अगर मैं आपको सिखाऊंगा बैक स्पेस कम से कम प्रेस करो, तो फिर इसमें मेहनत लगेगी, तो आप सोचोगे छोड़ो दूसरी वीडियो देखते हैं। तो अगर आप सीखना चाहते हो एफर्टलेस टाइपिंग, तो आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, और आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। आपको क्या सर्च करना है? की मास्टरी 2.0 सर्च करो टेलीग्राम पे, और आपको एफर्टलेस टाइपिंग के नाम से मैं मिल जाऊंगा। आप ज्वाइन कर सकते हो मेरा कोर्स। फर्क नहीं पड़ता कौन सा एग्जाम है, फर्क नहीं पड़ता कितनी स्पीड मांगी है, फर्क नहीं पड़ता कितनी एक्यूरेसी मांगी है, फर्क नहीं पड़ता भाई कि कितनी बार आपको बैक स्पेस दबाना है। खत्म करवा दूंगा, 0 तो नहीं करने दूंगा आपको। आप कुछ भी कर लो, 0 बैक स्पेस तो मैं आपका नहीं होने दूंगा, क्योंकि भाई जो चीज़ बनाई है उस चीज़ को प्रेस करना पड़ेगा आपको। अगर आपसे कोई बोल रहा है कि 0 बैक स्पेस करो या हम करवाएंगे, तो मैं आपको बोल दूं कि बहुत पेशेंस चाहिए उसके लिए, और करना ही क्यों है भाई, जब अलाउड है तो प्रेस करो ना, ज़्यादा प्रेस मत करो। हर चीज़ लिमिटेशन में करनी चाहिए, लिमिटेशन से बाहर करोगे या लिमिटेशन से बाहर अगर खाओगे भी तो सही नहीं रहता। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है और आप चाहते हो कि मैं ऐसे एफर्टलेस टाइपिंग बनाता रहूँ आप सबके लिए, आपको मोटिवेट करता रहूँ, आपको पॉजिटिव करता रहूँ, तो आप लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, और कोई भी एग्जाम हो सबके साथ शेयर कर सकते हो मेरी वीडियो। सो थैंक यू सो मच।